पक्का नहीं निकला ऐसे पूरे जाते अपने पूरे यूं ज्यादा हो रहा है यार यूं ज्यादा अच्छी हुई है ज्यादा तुम्हें पता है 2-4 मन तो उससे सीधे भुगना स्टार्ट कर दे 2-4 एक और तो मन कर रही पापा अभी मैंने कल आपसे मना कर दिया कस्टमर का वही लोग अरे वो ऐसे कि जो अब इस समस्या होता है नहीं तो कुछ कराया ही नहीं है ये कोई मिटा भी नहीं एक मिनट जीरो में आना वाला दवाया भी नहीं ये क्या कर लिए हमने दिन तैयार कर लो फिर उम्मीद है यार वो तो के लिए क्या करना है एसएमटी रखो 400 पर ये रखो 3 पर 3 और 2 के बीच में आपको रोक रहे हैं कहीं हम क्यों कनेक्टर हमारा जल जाएगा हमें कैसे पता लगेगा ये वाइट होने लग गया है नहीं उसका टेम्परेचर घट रहा है या नहीं कैसे वो नहीं माल्ट होगा तो ये कहाँ से माल्ट होगा अब इसको क्या कर दिया यहाँ बेटूजन मिल रही है दिखाई दे रही है है क्योंकि ये क्या नीचे चालू बोर्ड है सीपीयू हमारा ड्राई शूट वगैरह ना हो इसी से पता चल जाएगा